व्यूअर्स, क्या हाल है? ठीक है। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम व्यूअर्स खैरियत से होंगे। आप तमाम व्यूअर्स मेरे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। हैप्पी रहिएगा और हेल्दी रहिएगा। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। मुझे भी अपने दुआ में याद रखिएगा। नेक्स्ट भी आप तमाम व्यूअर्स को मेरे चैनल से बहुत प्यारे प्यारे आइडियाज़ देखने को मिलते रहेंगे। बहुत प्यारे प्यारे कलर्स होंगे, बहुत प्यारे प्यारे डिज़ाइंस होंगे। नहायत ही उम्दा, नहायत ही खूबसूरत आइडियाज़ होंगे। आज के इस वीडियो में मैं आप तमाम व्यूअर्स के लिए लेकर आई हूँ प्रिंसेस दियाना डबल पिक्चर आइडियाज़। बहुत प्यारे प्यारे कलर्स, बहुत प्यारे प्यारे डिज़ाइंस, नहायत ही उम्दा, नहायत ही खूबसूरत। मेरी इस वीडियो को अपने तमाम फैमिली मेम्बर्स और तमाम फ्रेंड्स की तरफ शेयर कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल में न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और साथ में बेल